Good day to all friends. This is the fourth session for the NEET aspirants. Today I am taking chapter number 3 of class 11th biology, plant kingdom, and today's topic is classification system and algae. So let us start 40 MCQs on the topic classification and algae. Friends, if you like my video lectures for the NEET MCQ, surely you like the video lecture, subscribe the channel, share it to your friends and press the bell icon to obtain all the notifications in future. So let us start the topic classification and algae. The first question, artificial system of classification. Artificial system of classification. There are four statements. A, used superficial morphological character. Yes, this is right statement about the artificial system, because artificial system include morphological character. Second, it's based on habit, color, number and shape of leaf. Okay, this is again right statement about the artificial system. Were based mainly on vegetative character or on the endosium. Yes, this is again right statement. Gave equal weightage to vegetative and sexual. Yes, this is again right statement. So the right option of the question number 1 is first, A, B, C, D. All statements are correct with respect to the artificial system of classification. Now, second question. Natural system of classification was based on, obviously it based on natural affinities. So the option number 1 is the right answer. Option number 2, only external character. No, it is external means morphological, wo artificial system hota hai. Study of one or two character, that is again artificial system. Evolutionary, wo phylogenetic hota hai. So har option ke reference mein aapko logic clear hona chahiye, tabhi aap jo hai wo right option choose kar sakte hain. Now the third, linear system or sexual system of classification is, obviously linear ne kaun sa diya tha? Linear ne artificial system diya tha. Right answer kya ho jayega iska? Artificial system. क्योंकि लीनियस ने एडोशियम करेक्टर के आधार पर दिया था, वो आर्टिफिशियल सिस्टम था. नेक्स्ट, स्टडी ऑफ एक्सटर्नल फीचर्स, इंटरनल फीचर्स लाइक अल्ट्रा स्ट्रक्चर, एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी एंड फाइटोकेमिस्ट्री रिलेटेड टू. ऑब्वियसली इसके अंदर आपको एक्सटर्नल फीचर के साथ साथ में इंटरनल फीचर भी नजर आ रहे हैं, तो एक्सटर्नल के साथ में इंटरनल फीचर किसके अंदर आते हैं? नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के अंदर आते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, फाइलोजेनेटिक based on what? Obviously ये किसके साथ match करेगा? Second, evolutionary taxonomy, numerical relationship है, तो study of large number system है, तो ये B पे first आएगा. Cytotaxonomy, chromosomal number पे आएगा, और chemotaxonomy, chemical constitution पे आएगा. तो A पे second, B पे one. A पे second, B पे one, तो इसका जो second answer है वो right आ रहा है. C पे fourth और D पे third. So right option is second option. Now the question number 6, taxonomy based on all observable character is, right answer is numerical. All observable character or large number of character, ये सब किस पे रहता है? Phenetics भी कहते हैं इसको, ये numerical taxonomy पे रहते हैं. Now taxonomy, question number 7, taxonomy in which each character is given equal importance and the same time hundreds of characters can be considered, again it is numerical taxonomy. Why? क्योंकि उसमें भी ज्यादातर करेक्टर से वेटेज उसको दिया जाता है न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट से. साइकोटैक्सोनॉमी, केवल साइटोलॉजिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की स्टडी की जाती है. कीमो मीन्स केमिकल कंपोजिशन होता है, और कैरियो मीन्स क्रोमोसोमल स्टडी होती है. नाउ द क्वेश्चन नंबर 8, अगार. अगार तो रेड एल्गी से मिलता है, ये करेक्ट नहीं है. केराजिनिन रेड एल्गी से मिलता है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है. तो क्वेश्चन नंबर 8 का सेकंड ऑप्शन राइट है. थर्ड, एल्जीन. एल्जीन भी करेक्ट नहीं है, क्योंकि एल्जीन जो है वो ब्राउन एल्गी से, और लेवर जो है वो भी ब्राउन एल्गी से नहीं मिलता. तो राइट ऑप्शन कौन सा हुआ? 8 का सेकेंड ऑप्शन. नाउ क्वेश्चन नंबर 9, फाइंड द करेक्ट पेयर. क्लेमाइडोमोना सिंगल सेल्ड होता है, वॉल्वॉक्स कॉलोनियल राइट ऑप्शन, फ्यूकस जो होता है वो मल्टी सेलुलर होता है, स्पाइरोगायरा फिलामेंटस होता है. राइट ऑप्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 9 इज सेकेंड. ओके, नाउ नेक्स्ट,
क्वेश्चन नंबर 10, फिलामेंटस एल्गी आर फ्लेवाइडोमोनास, नो, यूनिसेलुलर होती है, तो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। थर्ड, यूनोस्ट्रक्चर स्क्वायर वगैरह इज द राइट, क्यों, क्योंकि वॉल्वॉक्स जो होता है वो कॉलोनियल होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, जू स्पोर आर सेक्सुअल स्पोर, नो, जू स्पोर असेक्सुअल स्पोर होता है, ए तो हो ही नहीं सकता। बी, आर मोटाइल, यस इट इज मोटाइल। सी, ऑन जर्मिनेशन गिव राइज टू न्यू प्लांट, यस। देन बी एंड सी आर करेक्ट, ऑप्शन नंबर सेकंड इज द राइट आंसर, ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर 12, विच ऑफ द फॉलोइंग स्ट्रक्चर इज अब्सेंट इन जू स्पोर ऑफ क्लेमाइडोमोनास, आइस्पोर प्रेजेंट होता है, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट होता है, फ्लेजिला प्रेजेंट होता है, देन योर आंसर इज राइट आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 12 इज 1, ओके, बिकॉज सेल वॉल इज नॉट देयर। नेक्स्ट, सेलेक्ट द इनकरेक्ट मेज विद रेस्पेक्ट टू शेप ऑफ क्लोरोप्लास्ट, ओके, रेटिकुलम, ऑडिगोनम, ओके, स्पाइरल, स्पाइरोग्राफ, कप सेप, ओके, डिस्कोइडल, नो, डिस्कोइडल तो कारा में रहता है, यूरोथ्रिक्स में तो गर्डल शेप होता है, देन योर राइट इनकरेक्ट मेज इज ऑफ क्वेश्चन नंबर 13 इज 4। क्वेश्चन नंबर 14, सल्फेटेड फाइकोकोलाइड इन सेल वॉल एंड अब्सेंस ऑफ मोटाइल सेल इन लाइव सेल आर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ, ओके, तो इसके अंदर हमें ये ध्यान रखना है कि डिक्यूटा, एक्टोकार्पस और अवल्वा, ये तीनों जो मेंबर है ये अलग अलग मेंबर है, और सल्फेटेड फाइकोकोलाइड केवल रेड एल्गी में मिलता है, तो हम ये कह सकते हैं कि डिक्यूटा एक्टोकार्पस जैसे ब्राउन एल्गी हो गया, अवल्वा ग्रीन एल्गी हो गया, लेकिन पॉलीसाइफोनिया रेड एल्गी है, तो रेड एल्गी के अंदर सल्फेटेड फाइकोकोलाइड मिलते हैं, जैसे एल्जीन है, सॉरी जैसे अगार है और केराजेरिन है, ये सल्फेटेड फाइकोकोलाइड है, तो ये रेड एल्गी में मिलते हैं, और रेड एल्गी का इसका अंदर एग्जाम्पल कौन सा है, पॉलीसाइफोनिया। सो राइट आंसर इज वॉट, राइट सेकेंड ऑप्शन। नाउ द क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, फ्यूजन बिटवीन वन लार्ज नॉन मोटाइल फीमेल गैमेट एंड अ स्मॉलर मोटाइल मेल गैमेट, एक मोटाइल है एक नॉन मोटाइल है, तो डायरेक्ट क्या आएगा आपका ऑप्शन, ऊगेमर, सो द राइट आंसर इज ऑप्शन नंबर 4। फाइंड द इनकरेक्ट पेयर, ऊगेमर्स रिप्रोडक्शन इन फ्यूकस, बिल्कुल सही है, एनाइसोगेमर्स इन क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास में तो सारे होते हैं, ठीक है, इसलिए आइसोगेमर्स भी राइट है। आइसोगेमर्स इन स्पाइरोगायरा, नो, क्योंकि स्पाइरोगायरा में एनाइसोगेमस होता है, ओके। नाउ द क्वेश्चन नंबर 17, ऑल आर एग्जांपल ऑफ ग्रीन एल्गी एक्सेप्ट, ओके, वॉल्वॉक ग्रीन एल्गी, कारा ग्रीन एल्गी, क्लेमाइनोमोनास ग्रीन एल्गी, लेमिनेरिया ब्राउन एल्गी, देन राइट आंसर इज 4। तो इस तरीके से आपको एग्जांपल भी बिल्कुल क्लियर कट याद रखने पड़ेंगे, तभी आप इस कंटेंट में अच्छे नंबर ला सकते हैं। नेक्स्ट 18, एल्गी डिक्रीज लेवल ऑफ डिजॉल्व ऑक्सीजन इन देयर इमीडिएट एनवायरमेंट, फॉर्म द बेसिस ऑफ फूड साइकिल, देखो ऑक्सीजन को डिक्रीज तो नहीं करता है, सेकेंड ऑप्शन बाद में पढ़ लेंगे। थर्ड, आर रेस्पॉन्सिबल फॉर 75% ऑफ, क्योंकि ज्यादातर जो चीफ प्रोड्यूसर होते हैं तो एटम्स होते हैं, रिप्रोड्यूस वन बाय वेजिटेटिव मेथड, ओनली बाय होना चाहिए, ओनली बाय वेजिटेटिव मेथड, नो, ये भी नहीं है, तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका सेकेंड हो जाएगा, क्योंकि वो फूड साइकिल जो फूड चेन है उसका इनिशियल पार्ट बनाता है, तो ये सेकेंड ऑप्शन राइट है क्वेश्चन नंबर 18 का। क्वेश्चन नंबर 19, फाइंड द ऑड वन आउट, लेमिनेरिया, फ्यूकस, डिक्टियोटा, अगेन आप इसमें देख रहे हो तीनों ब्राउन एल्गी है और पॉलीसाइफोनिया जो है वो रेड एल्गी है, तो राइट ऑप्शन कौन सा होगा, 4। नाउ क्वेश्चन नंबर 20, फाइंड द इनकरेक्ट पेयर, ग्रीन एल्गी वॉल्वॉक्स एंड कारा, बिल्कुल सही है, ब्राउन एल्गी फ्यूकस एंड डिक्टियोटा, बिल्कुल सही है, रेड एल्गी पोरफायरा एंड पॉलीसाइफोनिया, बिल्कुल सही है, ब्लू ग्रीन एल्गी स्पाइरोगायरा स्पाइरिना, नो, क्योंकि ब्लू ग्रीन एल्गी में स्पाइरिना ठीक है, स्पाइरोगायरा तो ग्रीन एल्गी है, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया, इनकरेक्ट हो गया, तो राइट आंसर जो है क्वेश्चन नंबर 20 का वो कौन सा हुआ, 4। नाउ क्वेश्चन नंबर 21, फाइंड द इनकरेक्ट स्टेटमेंट विद रेस्पेक्ट टू एल्गी, लार्जली एक्वेटिक ठीक है, सेकेंड ऑल्सो अकाइंड एसोसिएट विद फंजाई स्लॉट बियर, ये भी ठीक है, फेलोइड ये भी ठीक है, अब्सेंट इन मैरिन वाटर, नहीं मैरिन वाटर में होता है रेड एल्गी वगैरह है, ब्राउन एल्गी होता है, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया क्वेश्चन नंबर 21 का। नाउ क्वेश्चन नंबर 22, मेंबर ऑफ क्लोरोफाइसी, मे बी यूनिसेलुलर ठीक है, आर कॉमनली कॉल्ड ग्रीन एल्गी, ओके, लैक पाइरिनोइड, नो, पाइरिनोइड तो प्रेजेंट होते हैं, तो करेक्ट आंसर कितने हुए, 2 हुए, तो मोर देन 1 करेक्ट कह सकते हैं हम, ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर 23, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम वर बेस्ड ऑन, अगेन
नेचुरल अफिनिटी बिल्कुल सही है, एक्सटर्नल एज वेल एज इंटरनल ये भी सही है, तो अगेन इसमें भी कौन सा हो गया, मोर देन वन करेक्टर हो गया। सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, विच ऑफ द फॉलोइंग डीमेरिट ऑफ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन प्रपोज बाय बेंथम एंड हुकर। ऑब्वियसली ये इसका एक डीमेरिट जो आपको याद रखना है कि जिम्नोस्पर्म को इन्होंने डाइकॉट और मोनोकॉट के बीच में प्लेस कर दिया था, तो इसका राइट आंसर क्या है, फर्स्ट है। ओके, रेडेंस हैव गिवन द प्रिमेटिव पोजीशन अमंग द डाइकॉट, इट इज यूजफुल फॉर प्रैक्टिकल वैल्यू, ग्रास मेमोरी कर सकते, तो ये तो ठीक है, लेकिन सबसे डीमेरिट जो होता है वो क्वेश्चन नंबर आंसर नंबर वन है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, इफ द ऑर्गेनिज्म आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन एंड बायोकेमिकल एविडेंस, इट इज कॉल्ड बायोकेमिकल एविडेंस। ध्यान रखें, टूरिल साइंटिस्ट ने थ्री टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी दी थी, अल्फा, बीटा और नेक्स्ट इज ओमेगा। अल्फा ओनली ऑन द बेसिस ऑफ मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर, बीटा मॉर्फोलॉजिकल एंड इंटरनल करेक्टर, बायोकेमिकल एविडेंस इवोल्यूशन जो इंक्लूड किया था वो ओमेगा टेक्सोनॉमी में किया था। राइट आंसर हो गया इसका थर्ड। क्वेश्चन नंबर 26, द रेड रस्ट ऑफ टी इज कॉज बाय वन ऑफ द मेंबर इज, तो आपको ध्यान रखना है रेड रस्ट ऑफ टी जो होती है वो ग्रीन एल्गी कॉज करती है। कौन करती है? ग्रीन एल्गी। इसका नेम कौन सी ग्रीन एल्गी कॉज करती है आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें ताकि आपको ये रिवाइज हो सके ये टॉपिक। चलो नेक्स्ट लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, मेजर पिगमेंट इन ग्रीन एल्गी आर। ओके, ग्रीन एल्गी के मेजर पिगमेंट क्या है? ऑब्वियसली क्लोरोफिल ए एंड बी, क्योंकि ये प्लांटी किंगडम से है तो क्लोरोफिल ए और बी दोनों होंगे। क्वेश्चन नंबर 28, इन क्लोरोफाइसी क्लोरोप्लास्ट में भी डिस्कॉइडल भी हो सकता है, स्पाइरल भी हो सकता है, रेटिकुलेट भी हो सकता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। नाउ क्वेश्चन नंबर 29, सेल वॉल इज सेलुलोजिक इन क्लोरोफाइसी। ओके, दिस इज द राइट स्टेटमेंट। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन यूरोफिक्स इज एनाइसोगेमस, अगेन राइट स्टेटमेंट। टू पाइलोड ऑफ फाउंड फिलामेंट, नो टू नहीं, ओनली वन होता है इसके अंदर, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। डी, द रिजर्व फूड ऑफ रेड एल्गी इज सॉलिटरी स्टार, अगेन इसको भी हम राइट स्टेटमेंट कह सकते हैं, तो एक मिनट चेक कर लेते हैं। सेल वॉल इज सेलुलोजिक इन क्लोरोफाइसी, ओके, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन यूरोथ्रिक्स इज एनाइसोगेमस ओनली, ये गलत है, केवल एनाइसोगेमस ओनली लिखा हुआ, इसलिए प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि आइसोगेमस भी होता है। देन ए एंड डी इज करेक्ट, तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सेकंड। नाउ द क्वेश्चन नंबर 30, बॉडी इज डिफरेंशिएट इन होल्डफास्ट ब्राउन एंड स्ट्राइप्स, डायरेक्ट आपका आंसर आना चाहिए, क्या आना चाहिए, ब्राउन एल्गी। क्यों? क्योंकि ब्राउन एल्गी के अंदर बॉडी डिफरेंशिएट होती है होल्डफास्ट और स्ट्राइप और फ्रंट में, तो ब्राउन एल्गी इसमें से कौन सी है, तो आपका आंसर आ जाएगा लेमिनेरिया, क्योंकि कारा और वॉलवॉक्स को ग्रीन एल्गी है और पॉलीसाइफोनिया रेड एल्गी है। इस तरीके से आपको आंसर ध्यान रखना है। नाउ द क्वेश्चन नंबर 31, नंबर्स एंड कोड्स आर असाइंड टू ऑल द करेक्टर, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा बेटा फिनेटिक्स, न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी भी कहते हैं इसको, और न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी नंबर कोड दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, गिवन प्लांट ए एंड बी, ये फिगर आपकी एनसीईआरटी की बुक में भी है, बहुत इजी क्वेश्चन बनता है, लेकिन अगर ध्यान नहीं दे तो पता नहीं चलता है ए किसका है। ए ऑब्वियसली पोरफायरा है और बी पॉलीसाइफोनिया है, क्योंकि ए पोरफायरा है, एक मल्टीसेलुलर बॉडी होती है ना, और बी पॉलीसाइफोनिया ब्रांच स्ट्रक्चर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 33, पायरिडॉइड स्टोर प्रोटीन, नो स्टार्च, जो फोटोसिंथेसिस में स्टार्च बनता है वो स्टोर होता है, तो ए तो रॉन्ग हो गया। आर लोकेटेड क्लोरोप्लास्ट, यस। कंटेन प्रोटीन बिसाइड स्टार्च, यस। स्टोरेज बॉडी, यस। देन बी सी डी इज करेक्ट, आंसर नंबर सेकेंड इज द राइट आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 33। नाउ 34, ब्राउन एल्गी लेक ऑल ऑफ द फॉलोइंग एक्सेप्ट, क्लोरोफिल बी, स्टार्च, एल्जीन, फाइकोएरिथ्रिन इज प्रेजेंट, एल्जीन इज प्रेजेंट, स्टार्च इज प्रेजेंट, नाउ अबाउट व्हाट, क्लोरोफिल इज नॉट देयर, सो राइट आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 34 इज फर्स्ट, दैट इज क्लोरोफिल बी एब्सेंट। नाउ क्वेश्चन नंबर 35, ब्लैंक इज यूज फॉर फूड सप्लीमेंट बाय, ओके, ब्लैंक इज यूज्ड एज फूड सप्लीमेंट बाय स्पेस ट्रेवलर, ओके, दैट आंसर क्लोरेला, बिकॉज क्लोरेला यूजेस एज द फूड सप्लीमेंट बाय स्पेस ट्रेवलर। नाउ 36, स्टोर फूड इन ग्रीन एल्गी इज, द राइट आंसर इज स्टार्च एंड ऑयल ड्रॉपलेट, बिकॉज मैनिटॉल किस में होता है, वो ब्राउन एल्गी में होता है, और क्लोरिडर स्टार्च जो होता है वो रेड एल्गी में होता है।
Now question number 37.1 with respect to green algae, Cara, you know this bulbous, right? As for it, Ectocarpus, because Ectocarpus is not green algae, it is brown algae. Next question number 38, which of the following is not the type of sexual reproduction? Iso, Aniso, Oogamous, Zoosporangia. Then your answer is 4, Zoosporangia, because Iso, Aniso, and Oogamous are the type of sexual reproduction, but Zoosporangia is the name of the sporangia which produce zoospore during a sexual reproduction. Epizoic green algae is, epizoic green algae is, it means the algae which present above the animal. Okay, so right answer is kya ho jayega? Cladophora. And the last question in Elotrix, macro zoospore are 40. Macro zoospore are, so uniflagellate, biflagellate, quadriflagellate, more than one option is correct, then right answer is more than one option is correct. So friends, video agar aapko pasand aaya hai, to definitely like kare, सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स को शेयर करें, और कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, और आप मेरे फोन नंबर से भी मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डाउट है वो डाउट आपका जरूर मैं सॉल्व करूंगा व्हाट्सएप के थ्रू। और आपको सभी को नीट 2020 की शुभकामनाएं, आप ये टेस्ट क्लियर करें, और टेस्ट क्लियर एक ही कंडीशन में कर सकते हैं जब आप रेगुलर स्टडी करेंगे, मेहनत करेंगे, रेगुलर एमसीक्यू मिलाएंगे। सो बेस्ट ऑफ लक टू ऑल, बेस्ट ऑफ लक। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पे अपने कोई भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम मुझे सेंड कर सकते हैं, मैं उसका आंसर डेफिनेटली आपको जल्दी से जल्दी सेंड करने की कोशिश करूंगा। सो गुड डे टू ऑल, गुड डे।